सूरत में बारिश हो रही है कितना तेज। देखो बाढ़ आ गई, पूरा बाढ़ आ गई सूरत में। देख सकते हैं आप लोग सूरत में कितना तेज बारिश हो रहा है। पूरा बाइक बंद हो गया है। देखो सूरत में बाढ़ आ गया है। देखो देखो आप लोग देख सकते हैं बाइक बंद पड़ जा रही है। देखो रोड में कितना पानी पानी हो गया है। देखिए पूरा जाम लग गया है। देखो पूरा पानी पानी हो गया है।